لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا ما كان صالحا وأصلح لنا ما كان فاسدا. اب ہم سیرت میں بالکل ایک نئے چیپٹر کی شروعات کر رہے ہیں، وہ ہے جنگ احد. اس سے پہلے بدر پہ ہم نے غالباً 14 لیکچرز میں بدر کے جنگ بدر کی تمام تفصیلات اور ان کے جو بنیادی احکامات تھے اس کو کور کیا تھا. تو انشاءاللہ تعالی آج سے جو سلسلہ شروع ہوگا وہ جنگ احد کے تعلق سے شروع ہوگا، اور جنگ احد جو ہے اپنی تفصیلات کے اعتبار سے زیادہ محفوظ ہے، یعنی زیادہ واقعات کتب سیرت کے اندر موجود ہیں احد کے سلسلے میں بدر کے بالمقابل. تو میرے خیال میں اس میں بھی کچھ لیکچرز ضرور جائیں گے کہ اس کی ساری تفصیلات کو بیان کیا جائے. اس سے پہلے کہ ہم احد کی اسٹڈی کو شروع کریں، ایک بہت اہم نقطہ جو سمجھنا ضروری ہے وہ مدینہ کی ریاست کے اندر ایک خاص قسم کے لوگوں کا وجود جو ہے وہ بدر کے بعد خاص طور پر ہوا تھا، اور مدینہ کی سوسائٹی کا یعنی یہ جو خاص طبقہ ہے وہ مدینہ کی سوسائٹی کا بالکل اخیر تک پارٹ رہا ہے، جس کو ہم نے منافقین کے نام سے سمجھا ہے. اور منافقین کے تعلق سے چند باتیں پہلے بھی آ چکی ہیں، اور نفاق کے تعلق سے اصولی باتیں پہلے کی جا چکی ہیں. تو آج ہم یعنی منافقین کے بارے میں بہت طویل کلام نہیں کریں گے اور بہت ہی ڈیٹیلڈ گفتگو نہیں کریں گے، لیکن منافقین کے تعلق سے ان باتوں کا جان لینا جن کا جنگ احد کے واقعات کو سمجھنے میں جو منافقین کے تعلق سے وہ باتیں جو جنگ احد کے واقعات کو سمجھنے میں مددگار ہیں انشاءاللہ وہ ہم آج بیان کریں گے. کیونکہ منافقین کا ایک خاص رول رہا ہے اس جنگ کے اندر، اور جب ہم اس جنگ پہ تبصرہ کریں گے یعنی تاریخی طور پہ جو جنگ کے واقعات منقول ہیں ان کو بیان کریں گے، اور پھر جو قرآن مجید نے سورہ آل عمران میں اس جنگ کے اوپر کئی جگہ تبصرہ کیا ہے، تو ان آیتوں میں سے چند آیتوں کا جب ہم مطالعہ کریں گے تو یہ انتہائی ضروری ہے کہ اس خاص صنف اور اس خاص قسم کے لوگوں کے بارے میں ہمیں بنیادی معلومات رہے، ہے نا، بوتھ تاریخی اعتبار سے اس جنگ کو سمجھنے کے لیے بھی اور قرآنی نقطہ نظر سے جب ہم جنگ پہ تبصرہ کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے جنگ بدر میں بھی کیا تھا کہ اس کے بعد جو ہے سورہ انفال کی روشنی میں باضابطہ دو لیکچرز میں ہم نے جو ہے وہ جنگ بدر پہ قرآنی تبصرے کو پڑھا تھا. تو اسی طریقے سے جنگ احد کے اختتام پہ بھی ہم جو ہے قرآنی تبصرے کو پڑھیں گے جو جنگ احد سے ریلیٹڈ ہیں. تمام آیات کا احاطہ تو ممکن نہیں ہے، لیکن جو میجر میجر آیات ہیں جن کا نزول جنگ احد کے موقع کی مناسبت سے ہوا تھا وہ انشاءاللہ ہم جنگ احد کے بعد پڑھیں گے. تو ان تمام آیات اور ان تمام تاریخی واقعات کو سمجھنے میں جتنی منافقین کے صفات کو سمجھنے کے لیے جتنی ضرورت ہے وہ انشاءاللہ آج ہم شروع میں بیان کریں گے. تو اس سے سمجھ لیجئے، یعنی یہ بہت اہم مسئلہ ہے کہ اسلامی سوسائٹی جو ہوتی ہے دنیا کے اندر وہ کبھی بھی منافقین سے کلیتاً خالی نہیں ہوتی، اور منافقین کی بنیادی ڈیفینیشنز کیا ہے، ان کی پہچان کیا ہے وغیرہ وغیرہ، ان کی تفصیلات آ چکی ہیں، میں دوبارہ ان کو بیان نہیں کر سکتا یہاں پہ. لیکن احد میں خاص طور پہ منافقین کا رول ہے، تو اس لیے اس سے پہلے جو ہے کچھ تبصرہ کرنا اور یہ سورہ بقرہ میں جو منافقین کے احوال وغیرہ بیان کیے گئے ہیں ان کی روشنی میں تھوڑا سا تبصرہ جو ہے میں نے ضروری سمجھا ہے، تو انشاءاللہ اس کو بیان کرتے ہیں. بدر کے بعد ایک خاص طبقہ جو ہے وہ مدنی ریاست میں مدنی سوسائٹی کا پارٹ ہو گیا تھا، جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی طرح سچے طور پہ دل سے اسلام کو قبول نہیں کر پایا تھا. اب یہ منافقین جو تھے یہ کئی قسم کے تھے، کچھ ایسے تھے جو بالکل واضح طور پہ جو ہے اسلام کے منکر تھے دل سے، اور اسلام کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹا سمجھتے تھے، اور قرآن کو اللہ کا کلام نہیں سمجھتے تھے، لیکن وقتی مصلحت کے تحت انہوں نے جو ہے اسلام کا لبادہ اوڑھ لیا تھا. لیکن منافقین کی ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں پہ بھی مشتمل تھی جو اسلام کو اور قرآن وغیرہ کو عند اللہ سمجھتے تھے، یہ مانتے تھے کہ اللہ کی طرف سے، لیکن ان کا کنوکشن اتنا سٹرونگ نہیں تھا کہ وہ تمام باتوں کو ماننے کے لیے تیار ہو جائیں، یعنی وہ محض اللہ تعالیٰ کے فرما دینے سے کسی بات کو ماننے پہ راضی نہیں تھے، بلکہ جب تک ان کی اپنی مزاج اور اپنی جو خواہشات ہیں اور اپنے جو خیالات ہیں ان سے ہم آہنگی اور ان سے سنکرونائزیشن جب تک نہیں ہو قرآن و سنت کا، قرآن کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کا، تب تک ان چیزوں کو بڑا تحقیری نگاہ سے دیکھتے تھے، ہے نا.
ये वो तबका था, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम के लिए बहुत सी परेशानी का सबब था। और मुनाफिकीन हमेशा से नेक ईमान वालों के लिए परेशानी का सबब होते हैं। उसकी वजह ये है कि कुफार व मुशरिकीन से मुकाबला फिर भी आसान इस तरह होता है कि दुश्मन बिल्कुल वाज़ा होता है ना, और ये बात बिल्कुल आया होती है कि इनसे मुकाबला करना है और इनकी बातों को तस्लीम नहीं करना है और इनकी राय को इख्तियार नहीं करना है। लेकिन मुनाफिकीन चूंकि मुसलमानों के सफ़ों में मौजूद होते हैं, वो कमज़ोर ईमान वालों की ईमान को भी कमज़ोर करते हैं, वो कमज़ोर कन्विक्शन वालों के कन्विक्शन को भी कमज़ोर करते हैं, और वो मुसलमानों की सफ़ों में इंतशार फैलाते रहते हैं। ठीक है, तो इस एतबार से मुनाफिकीन जो हैं वो ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं इस्लामी सफ़ों के अंदर, ठीक है, मुशरिकीन और कुफ्फार के बिलमुकाबिल, जैसा कि हम उहद के वाक़यात में भी देखेंगे। तो ऐसे लोगों पे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल्लियतन अतात को तैयार नहीं थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई ऐसा हुक्म फरमाते जो आसान होता तो बड़ा बढ़ चढ़ के उसमें काम हिस्सा लेते, और जो भी थोड़ा मुश्किल होता तो उसमें ऐसा बहाना करते या उस हुक्म में कोई कमी निकालने की कोशिश करते, या उस हुक्म को कमतर समझते, या उस हुक्म को मसलहत के मुताबिक नहीं समझते। तो ये वो तबका था जो मुनाफिकीन का था। इसमें एक बहुत अहम नुक्ता है समझना कि किसी मुश्किल हुक्म को मुश्किल समझना और अपनी कमज़ोरी के एतराफ़ करते हुए उसको न कर पाना, ये कमज़ोर ईमान वाले की पहचान है, ये मुनाफिक की पहचान नहीं। लेकिन उस हुक्म को ही कमतर समझना, या उस हुक्म को ही गलत समझना, या उस हुक्म को ही मसलहत के ख़िलाफ़ समझना और अपने आप को बड़ा ज़हीन समझना, ये निफाक की पहचान। फ़र्क समझ लीजिए आप, मुश्किल हुक्म का मुश्किल लगना ये अपने आप में ईमान की मनाफी नहीं है, अगरचे ये कम ईमान पे दलालत करता है और ये इंसान के ईमान में पुख्ता न होने पर दलालत करता है, लेकिन फिर भी वो शख्स मुसलमान है। लेकिन मुश्किल हुक्म को हुक्म गलत समझना और मुश्किल हुक्म को बेवकूफ़ी समझना, या मुश्किल हुक्म को मसलहत के ख़िलाफ़ समझना, या मुश्किल हुक्म के मुकाबले में अपनी राय और अकल पे नाज़ा होना, ये मुनाफिकीन की पहचान है। ठीक है, तो इस फ़र्क के साथ ही हम कुरान ने जो तबसिरा किया है सूरह बकरा में, बड़े तफसील से मुनाफिकीन के अहवाल को बयान किया है, लेकिन हम उन तमाम आयात का अहाता तो नहीं कर सकते, लेकिन चंद आयतों को आपके सामने बयान करेंगे। अच्छा, नोट करने वाली बात यह है कि कुरान में सूरह बकरा में जिन मुनाफिकीन का जिक्र है, ये वो खुले पक्के मुनाफिक हैं जो दिल से जो इस्लाम की हकानियत पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते थे, है ना, जिनको मैंने बहुत पिछले कुछ लेक्चर्स पहले जब मैंने मुनाफिकीन की सिफात बयान की थी बद्र के कॉन्टेक्स्ट में, तो मैंने बताया था कि जो मुनाफिकीन हैं वो दो किस्म के होते हैं, शऊरी और गैर शऊरी। तो ये शऊरी मुनाफिक थे, वो जानते थे दिल से कि वो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान नहीं रखते हैं। तो जो सूरह बकरा में सिफात मुनाफिकीन की आई है, ये वो उन मुनाफिकीन की है जिनके बारे में कुल्लियतन ये कहा जा सकता है कि ये दिल से अल्लाह उसके रसूल और आखिरत पे यकीन नहीं रखते थे। उनके औसाफ मदनी सोसाइटी में जो ये हजरात मौजूद थे, उनके औसाफ जो है कुरान मजीद ने सूरह बकरा में चंद आयतों के अंदर बयान किए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला उसको बयान करता हूँ। आपके सामने स्क्रीन पे पांच आयतें हैं, उससे पहले की चंद आयतें मैं बयान कर दूं मैं, कि अल्लाह ताला ने जब मुनाफिकीन का तज़किरा शुरू किया है तो फरमाया है, वमिन अन्नासि मन यकूलू आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, कि लोगों में ऐसे भी हैं चंद लोग जो जिनका ये दावा तो है, जो ये कहते हैं कि वो अल्लाह उसके रसूल पे ईमान लाए, है ना, लेकिन वो ईमान वाले नहीं हैं। वमा हुम बिमुमिनीन, है ना, वमिन अन्नासि मन यकूलू आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर, ये दावा करते हैं कि हम अल्लाह और आखिरत के दिन पे, रोज़े जजा पे, हिसाब किताब पे, महशर पे ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं, लेकिन हकीकतन उनके ईमान की अल्लाह ताला ने नफ़ी फरमा दी है कि वो ईमान नहीं रखते, उनका यकीन नहीं है इन चीज़ों के ऊपर, अल्लाह पे उनका यकीन नहीं है, जहन्नम और जन्नत पे यकीन नहीं है। ठीक है, अब वो आयतें हैं, यानी ये एक तमहीदी तौर पर ये आयत अपने जहन में रखी कि अल्लाह ताला ने उनके ईमान की नफ़ी कर दी है। ठीक है, अब वो आयतें हैं जो आपके सामने स्क्रीन पर हैं, तो अल्लाह ताला उसमें फरमाता है आयत नंबर 11 के अंदर, दो आयतें मैंने स्किप की हैं, इंशाल्लाह ताला 11 से कंटिन्यू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون। अल्लाह ताला ने इनकी पहचान ये बयान की है ऐसे मुनाफिकीन की जो उस वक्त मदनी रियासत के हिस्से थे, और जिसका सरदार जो है मैंने बताया कि अब्दुल्ला इब्न उबई, अब्दुल्ला इब्न उबई का बयान पहले भी आ चुका है, वो उन मुनाफिकीन का सरदार था, रईसुल मुनाफिकीन था, लेकिन बहरहाल ये जाहिर के अतबार से मुसलमानों की सफ़ों में मौजूद थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा आम तौर पे मुसलमानों में इनका निफाक उतना खुल के अभी सामने नहीं आया था। ठीक है, तो
अल्लाह ताला ने इनकी निशानदेही फरमाई, व इज़ा क़ील लहुम, कि जब इनसे कहा जाता है, यानी जब इन मुनाफिकीन से कहा जाता है, ला तुफ्सिदू फिल अर्ज़, ज़मीन में फसाद न फैलाओ, कालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो ये कहते हैं कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम फसाद मचाने वाले नहीं हैं। ठीक है, ये एक नुक्ता है जो मैं बहुत ही तवज्जो से चाहूँगा कि आप इस बात को समझें कि जो इस्लाम का तसव्वुर फसाद है, पहले उसको समझ लीजिए, फिर जो मुनाफिकीन के रविश और तर्ज अमल को समझने में आसानी मिलेगी। कुरान मजीद में जितने मुकाम पे भी फसाद का जिक्र आया, यानी पूरी कुरान शुरू से लेकर आखिर तक आप पढ़ जाएँ, कुरान में जहाँ जहाँ भी फसाद का लफ्ज़ आया है, मज़मूम सेंस में जहाँ जहाँ भी फसाद का वर्ड आया है, उन वो एक ख़ास कस्म के मानी को कन्वे करता है। उसका माना समराइज्ड वे में यूं है कि अल्लाह ताला ने जब इस ज़मीन को बनाया और आदम अलैहिस्सलाम को ख़लीफ़ा बनाया इस ज़मीन के ऊपर, और अपने तौहीद को कायम करने का आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, और अम्बिया अलैहिस्सलाम के ज़रिए इंसानों की रुश्द व हिदायत का सिलसिला कायम किया, तो इस हिदायत के सिलसिले में कोई खलल अंदाजी अगर करता है, या कोई नई चीज़ पैदा करता है, या अल्लाह ताला की तौहीद में कोई खलल पैदा करता है, या अल्लाह के बंदों को तौहीद से दूर करने की और अल्लाह ताला से दूर करने की कोई कोशिश करता है, इस मजमूई सही है, इस मजमूई कोशिश का नाम जो है फसाद है। फसाद हकीकत में ओरिजिनल स्टेट ऑफ थिंग के तगैयुर का नाम है, यानी कोई चीज़ अपने ओरिजिनल स्टेट पे जिस पे उसको पैदा किया गया है, उससे उसमें उसके अंदर तब्दीली पैदा हो जाए, इसको फसाद कहते हैं, है ना। तो असलन जो है अल्लाह ताला ने ये रूए ज़मीन जो बनाई है और आदम अलैहिस्सलाम को जो इस ज़मीन पे खलीफा मुकर्रर किया था, तो वो इस नियत के साथ था कि आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तौहीद को ज़मीन पे आम करेंगे अपनी ज़ुर्रियत के दरमियान, अपनी औलादों के दरमियान। लिहाजा आदम अलैहिस्सलाम ने इस काम को बखूबी निभाया और अपनी औलादों तक जो है तौहीद को उस तरीके पे कन्वे करने की कोशिश की जिस तरीके पे अल्लाह ताला ने आपको तालीम दी थी। हिदायत जो है हकीकतन अल्लाह के ज़िम्मे है, यानी पैगंबरों के हाथ में हिदायत का दे देना नहीं होता, हिदायत करना होता है, यानी सही चीज़ की तरफ रहनुमाई करनी होती है पैगंबरों की, और उसकी वजाहत करनी होती है, और उस पर दलाइल व बराहीन कायम करने होते हैं, और अपनी शख्सियत के ज़रिए उस हकीकत को, उस हक को इतना मुज़य्यन करके पेश करना होता है कि लोगों की निगाह में वो चीज़ काबिल कबूल हो जाए। ये सारी काविशों के बावजूद हकीकत में कबूलियत और हिदायत को पे अमल हिदायत को अपनी अमली ज़िंदगी में दाखिल कर लेना, ये अल्लाह ताला की तौफीक पे मुनहसर होता है। ठीक है ना, तो ये जो पैगंबरों का काम है और ये जो सिलसिला है ज़मीन के अंदर तौहीद के पैगाम को आम करने का और तौहीद पे अल्लाह ताला के बंदों को कायम करने का, ये दर हकीकत अल्लाह ताला की फितरत है जिस पे अल्लाह ताला ने इंसानों को बनाया है। अब हर वो शय और हर वो कोशिश और हर वो काम जो इस तौहीद में खलल अंदाजी करेगा, वो कुरान की इस्तलाह में फसाद कहलाएगा। ठीक है, तो फसाद की सबसे अव्वल तरीन डेफिनीशन जो होगी वो कुफ्र है और शिर्क है, यानी किसी भी नज़रिए के ऊपर फसाद का वो इतलाक और अपनी तमाम तफसीलात के साथ फसाद का कमा हक़्क़हु इतलाक़ मुमकिन नहीं है जितने सही तरीके से फसाद का इतलाक़ कुफ्र और शिर्क के ऊपर है। यही वजह है कि जब इस आयत की तफसीर में आप देखते हैं, तफसीर तबरी वगैरह में और इबन कसीर वगैरह में देखते हैं कि इसमें फसाद से मुराद जो है, अब्दुल्ला इबन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का स्टेटमेंट क्या है, खुद फरमाते हैं कि यहाँ फसाद से मुराद कुफ्र है, यानी फसाद का सबसे बेहतरीन, सबसे बड़ा और सबसे स्ट्रॉन्ग मजहर जो है वो कुफ्र है, क्योंकि अल्लाह ताला की तौहीद में सबसे बड़ा खलल जो है ये कुफ्र और शिर्क है। ठीक है, इसके बाद फसाद के और भी मज़ाहिर हैं, हर वो चीज़ जो अल्लाह ताला की ओरिजिनल फितरत जिस पे अल्लाह ताला ने इंसानों को कायम किया है और जिसके लिए अल्लाह ताला ने पैगंबरों का सिलसिला कायम किया है और जिन अहकामात को अल्लाह ताला ने मजमूई तौर पे तमाम पैगंबरों को दिए हैं, उनमें खलल अंदाजी, मिसाल के तौर पे नमाज अपनी हैयत में मुख्तलिफ होने के बावजूद, अपनी कैफियत में मुख्तलिफ होने के बावजूद तमाम पैगंबरों पे फ़र्ज़ की गई थी, रोज़ा तमाम पैगंबरों पे फ़र्ज़ किया गया था, ज़कात मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ तरीक़े से तमाम पैगंबरों के ऊपर फ़र्ज़ किया गया था, उसी तरीके से झूठ की हुरमत, और उसी तरीके से कह लीजिए कि सूद की हुरमत, उसी तरीके से कह लीजिए कि खयानत और धोखाधड़ी, उसी तरीके से कह लीजिए कत्ल, तो ये चंद बुनियादी गुनाह ऐसे हैं और चंद अल्लाह ताला के अवामिर ऐसे हैं जो अल्लाह ताला ने तमाम पैगंबरों को उसका हुक्म दिया। ठीक है, इनमें भी खलल अंदाजी अगर की जाए तो ये भी फसाद का दूसरा दर्जा है। ठीक है, यानी जिस पे तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी शरीयत के साथ मुत्तफिक हैं,
उसके बाद फसाद का तीसरा दर्जा ये है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो अल्लाह ताला ने तफसीली शरीयत नाजिल की और मुख्तलिफ अहकामात नाजिल किए अपनी तमाम तफसीलात के साथ, उसके नफाज में और उसके इम्प्लीमेंटेशन में और उसकी तालीम व तअल्लुम में और उसकी एक्सेप्टेबिलिटी आवाम में पैदा करने की राह में जो भी चीज़ रुकावट बनेगी वो दर हकीकत फसाद का तीसरा दर्जा है। ठीक है ना, ये बातें अच्छी तरीके से समझ लीजिए, बहुत अहम मज़मून है। तो फसाद अपनी तमाम तफसीलात के साथ समझ में बात ये आई कि अल्लाह ताला से बंदों का ताल्लुक को क़त्अ करने की मुख्तलिफ सूरतों का नाम फसाद है। ठीक है ना, ये बात समझ में आ गई ना अच्छे तरीके से। अब हमारे यहाँ बाज़ लोग ऐसा समझते हैं कि कोई इंसान दीन के खातिर जो है वो मुसीबत में पड़ जाए अगर, या परेशानी में पड़ जाए तो, या दीन के खातिर उसको कोई नुकसान हो जाए तो, या अल्लाह ताला के दीन और शरीयत के लिए काम करते वक्त उसको कोई नुकसान उठाना पड़ जाए तो लोग इसको भी जो है फितना फसाद कह देते हैं। फितना फसाद का वर्ड जो है कतअन ऐसी चीज़ के ऊपर इस्तेमाल करना जो है जायज़ नहीं है ना, अनलेस कि आप लिंग्विस्टिक सेंस में इस्तेमाल कर रहे हैं, लिंग्विस्टिकली दैट इज़ फाइन। बट जो फसाद कुरान मजीद ने बयान किया है और जिस फितने को कुरान ने बयान किया है और जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो है अल्लाह के नज़दीक फसाद जो है और फितना जो है वो कत्ल से ज़्यादा शदीद है, वो ये फितना और फसाद का इतलाक ऐसी चीज़ की, ऐसी मुसीबत और ऐसी परेशानी के ऊपर करना जो किसी इंसान को इस वजह से दरपेश आई है कि वो अल्लाह ताला के दीन को या अल्लाह ताला के कलाम को या अल्लाह ताला के अल्लाह ताला की भेजी हुई शरीयत के बका और उसकी सुरखरूही की ख्वाहिश रखता है या उसके लिए कोशिश करता है। ऐसी यानी अल्लाह के दीन की तबलीग और अशात और दावत के रास्ते में आने वाली मुसीबत और परेशानी हरगिज़ फसाद नहीं है ये बताना मकसूद है, बल्कि फसाद ये है, फसाद इसका बिल्कुल ऑपोजिट चीज़ है, यानी हर वो कोशिश जिसके ज़रिए अल्लाह ताला की दीन की राह और अल्लाह ताला की तबलीग की राह और अल्लाह ताला की शरीयत की बुलंदी की राह और अल्लाह ताला के निज़ाम की राह और अल्लाह ताला के अहकामात के नफाज की राह मसदूद हो, रुकती हो, टूटती हो, हर उस चीज़ का नाम फसाद है। ठीक है, तो इस तसव्वुर के क्लियर हो जाने के बाद मुनाफिकीन का तर्ज़ अमल ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि उनका जो तर्ज़ अमल था मदीने के अंदर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग का हुक्म देते थे तो मुनाफिकीन तरह तरह के बहाने करने लगते थे कि अभी हमारे फल पके हैं, अभी हमारी एग्रीकल्चर है, अभी हमारी जो है फसलें उग रही हैं, अभी हमारे बच्चे छोटे हैं, अभी हमारी औरतें गैर महफूज हैं, इस तरीके की बातें वो करते थे और मुसलमानों को भी इस बात के लिए उभारते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिहाद व क़िताल के लिए या जंग के लिए आमादा करें तो ऐसे फौरन ही बिल्कुल तमाम अपने घर बार को छोड़ के, अपनी फसलों को छोड़ के, अपने औलादों को छोड़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मत हो लिया करो, बल्कि अपनी मसलहतों का भी ध्यान रखा करो। इससे उनका मकसद ये होता था कि इनकी अपनी बुराई जो है वो खुल के दुनिया के सामने ना आए, तो वो अपने जैसा लोगों को बनाने की कोशिश करते थे और ये हर ज़माने में अल्लाह के नाफरमानों का शेवा रहा है हर ज़माने में कि वो चाहते हैं कि दूसरे लोग भी उन्हीं की तरह नाफरमान हों ताकि उनका कुभ और उनकी बुराई और उनकी गंदगी और उनकी बुराइयां लोगों के नज़र में खुल के सामने ना आए, बल्कि अगर बाकी उनके आसपास के लोग भी उनके जैसे ही हो जाएंगे तो फिर उनकी उनके कामों को बुरी निगाह से कोई देखने वाला नहीं रहेगा। तो हमेशा बुरे करने वाले और हमेशा अल्लाह की नाफरमानी करने वाले ये चाहते हैं कि उनके आइडियाज़ जो हैं वो आम तौर पे लोगों के दरमियान फैलें और ये अल्लाह ताला के फरमाबरदार भी चाहते हैं, लेकिन दोनों का मकसद मुख्तलिफ होता है। अल्लाह के फरमाबरदार ये चाहते हैं कि अल्लाह के अहकामात और अल्लाह का दीन और अल्लाह की तालीमात जो है और पैगम्बरों के अहकामात जो हैं वो लोगों के दरमियान इसलिए फैलें ताकि लोग अपनी इसलाह करके अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लें। गोया कि अहले हक जब हक के फैलाव की कोशिश करते हैं, अहले हक जब अल्लाह ताला के दीन के फैलाव की कोशिश करते हैं तो उसमें उनका मकसद इंतहाई पाकीज़ा होता है, वो उसमें लोगों की इसलाह और भलाई के पेश नज़र करते हैं। अहले बातिल जब अपने बातिल नज़रियात और तसव्वुरात को फैलाने की कोशिश करते हैं और उसको दुनिया के अंदर आम करने की कोशिश करते हैं तो इससे उनकी अपनी नंगपन और अपनी आर और अपनी बुराई लोगों के सामने ज़ाहिर ना हो इसलिए वो आम लोगों को भी अपने तरह कबीह और गंदा बनाना चाहते हैं ताकि वो उसी गलाजत में पड़े रहें और उनके आसपास वाले भी उसी गलाजत में रहें और सब कोई जब उस गलाजत में होंगे तो कोई एक दूसरे के ऊपर तानो तशनी नहीं कर सकेगा। ठीक है, वो अपने आप में सोसाइटी में आउटलायर्स तसव्वुर नहीं किए जाएंगे, है ना। तो कभी भी अहले हक की जो सही होती है कि इस्लाम का पैगाम और अल्लाह की पैगाम और अल्लाह का दीन फैले दुनिया के अंदर और अहले बातिल की जो सही होती है कि कुफ्र और शिर्क और उनके निज़ाम दुनिया के अंदर फैले, ये दोनों काविशें बराबर नहीं हैं। हालांकि दोनों ही अपने नज़रियात को फैलाने की तगोदो करते हैं और कोशिश करते हैं, लेकिन दोनों के मकासद मुख्तलिफ हैं,
दोनों के नज़रियात मुख्तलिफ हैं, दोनों का ऑब्जेक्टिव अलग अलग है और दोनों का वेलफेयर की स्कीम बिल्कुल ऑपोजिट है। यानी एक तरफ जो है अहले ईमान वेलफेयर की स्कीम के तहत जो है वो इस्लाम की अशाअत और दीन हक को फैलाना चाहते हैं, वहीं अहले कुफ्र जो हैं वो अपनी गलाजत और अपनी बुराइयों और अपनी कमियों को हाइड करना और दूसरों को अपने जैसा बनाने के लिए जो है वो ये करना चाहते हैं। तो ये दोनों काविशें कभी बराबर नहीं हो सकती। आपने बहुत दफ़ा लोगों को सुना होगा कि फॉल्स इक्विवेलेंस क्रिएट करते हैं, कि जिस तरह अहले कुफ्र और शिरक चाहते हैं कि अपने शिरकी और कुफरी अकायद को दुनिया के अंदर फैला दें, और अहले ईमान भी चाहते हैं कि अब इस्लाम को और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगामात को दुनिया के अंदर फैला दें। तो आमतौर पर लोग फॉल्स इक्विवेलेंस क्रिएट कर देते हैं, कहते हैं कि सब अपना अपना नज़रिया फैलाना चाहता है, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम दर हकीकत नज़रिए के फैलाने के पीछे अंडरलाइंग नीयत है, ऑब्जेक्टिव है और एंड रिज़ल्ट है। ऑब्जेक्टिव का तो डिफरेंस समझ में आ गया, एंड रिज़ल्ट ये है कि अहले ईमान के ख्याल अगर फैलेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जहन्नम की आग से बचेंगे। अहले कुफ्र और शिर्क और अहले फहश के ख्याल अगर फैलेंगे और आम होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जहन्नम का ईंधन होंगे। तो रिज़ल्ट के अतबार से भी अहले ईमान के ख्याल और कुरान की तालीमात और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का दुनिया के अंदर आम होना रिज़ल्ट के अतबार से भी इंसानियत के मजमूई बेनिफिट में है, और कुफ्र और शिर्क का फैलना रिज़ल्ट के अतबार से भी इंसानियत के मजमूई खसारे का सबब है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन पे तान व तशनी की है। ये बात बड़ी अहम है और आप आम तौर पे गुफ्तगू वगैरह में सुनते होंगे और बहुत से लोग इस तरह की बातें कर देते हैं, तो मैंने समझा कि इसकी वजाहत थोड़ी ज़रूरी है। तो मुनाफिकीन की इसी तर्ज़ अमल को अल्लाह ताला ने यहाँ क्रिटिसाइज़ किया है कि जब उनसे कहा जाता है कि फसाद नहीं फैला, और उनका फसाद क्या था कि वो सहाबा कराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को जिहाद से या जंग से रोकते थे। गोया कि यूँ समझ लीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैंक्शन की हुई जंग बिल्कुल फसाद की ऑपोजिट है, क्योंकि उस जंग से रोकना दर हकीकत फसाद अल्लाह ताला ने करार दिया। यानी मुनाफिकीन की जो ये सही होती थी, ये कोशिश होती थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके असहाब जो हैं हर उस जंग पे फौरन आमादा हो जाते हैं जिसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म देते हैं, और अपने अपनी मसलहतों को और दुनियावी मसलहतों को पसे पुश्त डाल देते हैं, भूल जाते हैं, तो पीठ पीछे डाल देते हैं। तो ये उनके नुक्ता नज़र में ये फसाद था, जबकि अल्लाह ताला ने फसाद किस चीज़ को करार दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतायत और आपकी सैंक्शन की हुई जंगों को से रुकने का नाम फसाद है, या इससे रोकने की कोशिश करने का नाम फसाद है। तो ये तसव्वुर फसाद जो है बिल्कुल वाज़ह तौर पे यहाँ कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने साफ़ कर दिया है। अब किसी शख्स को ये डाउट नहीं होना चाहिए कि अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमे की बुलंदी के लिए की गई जंग जो है वो हरगिज़ फसाद नहीं है, और कुफ्र और शिर्क के बढ़ावे के लिए की गई तमाम जंगें, चाहे वो किसी भी बैनर के तहत हों, चाहे वो किसी भी नाम और ख़ूबसूरत स्लोगन्स के तहत हों, वो सब के सब अल्लाह ताला के नज़दीक जो हैं फसाद के ज़ुमरे में आती हैं। और अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद न फैलाओ, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो वो कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं। गोया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतायत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जान निछावर करने की जो सहाबा की सिफत थी, उससे रोकने को उन्होंने इस्लाह से ताबीर किया। और हर ज़माने में मुफसिदीन और फसाद फैलाने वाले इसी खूबसूरत लक़ब से अपने आप को याद करते हैं, अपने आप को एसोसिएट करते हैं कि हम इस्लाह करने वाले हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जब इन्हीं मुफसदीन को दुनिया के अंदर क़ुव्वत और शौकत और हुकूमत और कामरानी और मीडिया और सारे पावर हासिल हो जाते हैं, तो वो अपने फसाद को इस्लाह दिखाने में कामयाब हो जाते हैं और पूरी दुनिया मानने लगती है कि ये हकीकत में इस्लाह करने वाले लोग हैं। वही मुफसदीन जब कमज़ोर होते हैं, जैसा कि इस मदीने की इस रियासत के अंदर थे, और अल्लाह ताला का कलाम जब नाजिल हो रहा था उस वक्त चूँकि मुफसदीन की तादाद कम थी, तो उनका फसाद जो है वाजह तौर पर अहले ईमान के सामने था, लिहाजा उन्होंने जब ये कहा कि हम इस्लाह करने वाले हैं तो ये बात सहाबा के गले नहीं उतरी और कुरान ने भी इसकी मजम्मत की। ठीक है, लेकिन यही मुफसदीन अगर साहिब क़ुव्वत और साहिब इख्तियार हो जाते हैं तो अपनी पूरी क़ुव्वत के ज़ोर पे और अपनी मीडिया और अपने इंस्टीट्यूशंस के ज़ोर पे ये साबित कर देते हैं कि हम ही असल इस्लाह करने वाले हैं, और अवामुन नास जो हैं आमतुल मुस्लिमीन भी यहाँ तक के उनको जो है इस्लाह करने वाला ही समझते हैं। ठीक है ना, लेकिन हमें ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि इस्लाह के स्लोगन्स जो हैं वो इस्लाह पे दलालत नहीं करते, पीस के स्लोगन्स जो हैं वो पीस की ज़मानत नहीं होते, है ना। हमें पीस का डेफिनेशन, इस्लाह का डेफिनेशन और जस्टिस का और आदल का डेफिनेशन जो है जिसको अल्लाह ताला ने सैंक्शन किया है कुरान से समझना चाहिए, और इंशाल्लाह इनके पैमान इन मेयारों पे रख के देखना चाहिए कि हकीकत में पीस वाले कौन हैं और हकीकत में फसाद मचाने वाले कौन हैं। आगे अल्लाह फरमाता है अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, कि खबरदार हो जाओ यही असल में फसाद मचाने वाले हैं, वलकिन ला यशऊरून, लेकिन ये शऊर नहीं रखते इस बात का, है ना। यानी उनकी ये जो काविशें हैं, ये जो उनकी अमली जद्दोजहद है,
ये हकीकत में फसाद को जन्म देती है। यानी अगर ईमान वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत पे कमर बस्ता ना हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग पे जब आमादा करें तो जंग पे आमादा ना हो, तो ईमान का दायरा और इस्लाम का दायरा इतनी तेज़ी से नहीं फैलता। और जब नहीं फैलता तो हम और आप जो इतने दूर दराज में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुल्क से दूर दराज, आपकी ज़बान से दूर दराज, आपके कल्चर से दूर दराज, आज हम ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर कर रहे हैं और आपकी ज़िंदगी को समझने की कोशिश कर रहे हैं तमाम तफसीलात के साथ और कुरान मजीद की आयात की रोशनी में। ये वो चीज़ जो 1400 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लम पे नाजिल हुई थी, ये उसी उन्हीं काविशों का नतीजा है, उन्हीं जद्दोजहद का नतीजा है और सहाबा कराम की उसी जाफिशानी का नतीजा है जिसमें उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हर हुक्म पे कमर बस्ता होके आपके हर हुक्म को अमली जामा पहनाया और अरब में और फिर अरब के बाद जो है अजम में मुख्तलिफ इलाकों में इस्लाम फैला और आज उन्हीं बरकत तो फ्यूज़ के नतीजे में हम भी मुसलमान हैं, हम भी ईमान वाले हैं। तो समझने की बात ये है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने जो इब्तदान जंगें की हैं जिस भी मसलहत से की हूँ, अगर उनको फसाद से ताबीर किया जाए जैसा कुरान, जैसा कि मुनाफिकीन कह रहे थे, तो आज हम जो हैं कुफ्र और शिर्क की हालत में होते और बहुत बड़ा अजीम तबका जो हिंदुस्तान में है ईमान वाले हैं और दूसरे ममालिक में हैं जो ईमान वाले हैं, जिन जो जो अपनी जन्नत की राहें बना रहे हैं, जो रोज़े रख के अपने गुनाहों को माफ़ कर रहे हैं, जो नमाज पढ़ के अपने गुनाहों को माफ़ करवा रहे हैं, जो अल्लाह ताला से मगफ़रत तलब कर रहे हैं और जो अपनी अपनी और अपनी नस्लों की जन्नत बना रहे हैं, ये सारे के सारे शिर्क और कुफ्र के अंधेरे में होते, ये सब के सब अपने और अपनी नस्लों समेत जहन्नम के ईंधन बनने की तैयारी कर रहे होते, तो ये सबसे बड़ा फसाद होता। अगर सहाबा कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कमर बस्ता होके जंग की और जिहाद की तैयारी नहीं करते और जंग और जिहाद में जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद नहीं करते, ये फसाद होता हकीकतन जो रूनमा होता है। और इसकी निशानदेही अल्लाह ताला ने फरमा दी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम से रोकना दर हकीकत जो है फसाद है और आपके आपके अहकाम पे सर तस्लीम खम कर लेना और उस पर अतात पे मुस्तैद हो जाना दर हकीकत इस्लाह है। और इसी के ज़रिए दुनिया के अंदर तौहीद के पैगामात पहुँचे हैं और इसी के ज़रिए दुनिया के अंदर इस्लाम का गलबा हुआ है और इसी के ज़रिए जो है लाखों करोड़ों लोगों ने अपनी जन्नतें बनाई हैं और इंशाल्लाह क़यामत तक बनाते रहेंगे। आगे अल्लाह ताला फरमाता है, व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, और जब इनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ वैसे जैसे और लोग ईमान लाए हैं, यानी यहाँ मिसाल जो है सहाबा कराम की दी जा रही है कि अल्लाह ताला ने सहाबा की ईमान को मेयार करार दिया है ना, और कहा है कि ईमान जो वही मोतबर है जिस तरीके पे सहाबा ईमान लाए। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, जब इनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ उस तरीके से जिस तरह सहाबा ईमान लाए हैं, क़ालू अनुमिनू कमा आमन अस्सुफ़हाउ, तो ये कहने लगते हैं यानी मुनाफिकीन कहते हैं कि हम वैसे ईमान लाएं जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाएं। गोया कि मुनाफिकीन हर ज़माने में मुखलिस ईमान वालों को बेवकूफ़ ही समझते हैं, और ये मुनाफिकीन तो वो थे जिन्होंने सहाबा को भी बेवकूफ़ समझा। अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ, अल्लाह ताला ने बिल्कुल ऐलान कर दिया कि खबरदार हो जाओ हकीकत में यही बेवकूफ़ हैं। वलाकिन ला यालमून, लेकिन ये इल्म नहीं रखते। ये बेवकूफ़ क्यों हैं? क्योंकि ये आखिरत की मसलहत को और जन्नत की मसलहत को और जहन्नम से बचने को सीरियसली नहीं ले रहे। जो शख्स अल्लाह ताला के अजाब को सीरियसली ना ले और अल्लाह ताला के इनामात की रगबत ना रखे और उसके लिए तगोदा ना करे हकीकी एतबार से देखा जाए और बिल्कुल यानी अकली पैमाने पे भी जांचा जाए इस बात को, तो ये बड़ी बेवकूफ़ी की बात है ना कि अबदी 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 नेमतें जो अल्लाह ताला ने तैयार कर रखी हैं और अल्लाह ताला ने जो शदीद अजाब तैयार कर रखा है उससे बचने की कोशिश ना की जाए और उन अबदी नेमतों के हुसूल करने हुसूल की कोशिश ना की जाए, तो हकीकत में लॉन्ग टर्म एस्पेक्ट से देखा जाए तो यही बेवकूफ़ी है। और उस अबदी नेमत के हुसूल के लिए और उस अजाब से बचने के लिए अगर वक्ती तौर पर कुछ माल और कुछ हिस्सा जो इंसान की सेहत का या इंसान के जिस्म का या इंसान के माल में से कुछ हिस्सा खर्च हो जाए और वो इंसान के अख्तियार से चला जाए तो भी ये बहुत बेहतरीन सौदा है ना। तो अक़ल का तक अक़ल इस बात का तकाजा करती है कि इस कम कह लीजिए कि कम वैल्यू वाले माल को उस अजीम तरीन नियमतों के बिलमुकाबिल कुर्बान किया जाए, ठीक है ना। और जो मुनाफिकीन ऐसा नहीं करते थे उनको अल्लाह ताला ने बेवकूफ़ करार दिया। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, और जब ये ईमान वालों से मिलते हैं यानी मुनाफिकीन की पहचान बयान की, जब ये ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए। वइज़ा खलऊ इला शयातीनहिम, और जब अपने शैतानों से मिलते हैं यानी यहूद से और मुशरिकीन से और कुफ्फार से जब मिलते हैं तो कहते हैं क़ालू इन्ना मअकुम, कि हम तुम में से हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो मुसलमानों से सिर्फ मजाक कर रहे थे। ये हमारे ज़माने में भी बहुत से लोगों की सिफत है। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि ऐसे औसाफ जो हैं, ऐसे दो मुहिये औसाफ से अल्लाह ताला महफूज रखे जो हम जो है ईमान वालों के सामने अपने ईमान का बढ़ चढ़ के इजहार करें और कुफ़ार मुशरिकीन के सामने जब जाएँ
तो अपने आप को ईमान से, इस्लाम से कटा के पेश करने की कोशिश करें, अपने आप को जो है वो लेस मुस्लिम शो करने की कोशिश करें, तो अल्लाह ताला हमें भी और आप सबको इन इस किस्म की बीमारियों से महफूज रखे। अगरचे इसका कुछ हिस्सा अगर किसी के अंदर मौजूद होगा तो वो पक्का मुनाफिक तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन उसके अंदर निफाक का एक एलिमेंट ज़रूर होगा। और जो इस आयत का कमा हक्कहु मिस्ताक होगा, यानी जैसा इस आयत में बयान किया गया वैसा का वैसी सिफत उसके अंदर होगी, वो पक्का मुनाफिक होगा। तो अल्लाह ताला से ये दुआ करनी चाहिए कि ये औसाफ जो मुनाफिकीन के अल्लाह ने बयान किए वो हमारे अंदर ना हो, है ना। तो ये मदीने की रियासत में जो लोग थे, इनकी एक आदत ये हो गई थी कि वो यहूद के पास जाते थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और मुसलमानों के बारे में गलत बातें बयान करते थे, और जब मुसलमानों के सामने जाते थे तो अपने आप को बड़ा ईमान वाला और बड़ा नमाजी और परहेजगार वगैरह शो करते थे। और कहते क्या थे यहूद से कि इन्नमाअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम तो अहले ईमान से सिर्फ मजाक करते हैं, हम तो उनके साथ रहते हैं, उनसे मजाक करते हैं, उनके सामने अपनी ईमान का इजहार करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाह ताला, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो तमाम आसमान व ज़मीन का परवरदिगार है, जिससे दिल में पैदा होने वाले कोई ख्याल भी मख्फी नहीं है, जो इंसान के दिल में जो ख्याल पैदा होंगे उनको भी जानता है, वो अल्लाह इनसे मजाक कर रहा है। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए कितनी खौफनाक धमकी है। अल्लाह अगर ये कहता कि अल्लाह ताला ने इनके लिए अजाब तैयार कर रखा है तो ये भी बहुत खौफनाक धमकी होती, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी धमकी ये है कि अल्लाह ताला फरमा रहा है अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह इनके साथ मजाक कर रहा है, वयमुद्दूहुम फ़ी तुगयानिहिम, और अल्लाह ने इनको उनकी नाफरमानी में ढील दे रखी है, वयमुद्दूहुम फ़ी तुगयानिहिम यअमहून, नाफरमानी में ऐसी ढील दे रखी है कि ये उस नाफरमानी में अंधे हुए जा रहे हैं। यानी वो जब अल्लाह ताला ढील देता है इंसान को नाफरमानी के अंदर और उसकी पकड़ नहीं फरमाता है, तो इंसान जो है नाफरमानी में मज़ीद तेज़ हो जाता है, और ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़े और शदीद नाराज़गी का की अलामत होती है कि इंसान अल्लाह की नाफरमानी करता रहे और उसके ऊपर मुसीबत नाजिल ना हो। इससे डरना चाहिए इंसान को, और अल्लाह ताला की महबूबियत की निशानी यह है कि इंसान अल्लाह की नाफरमानी करे और उस पर फ़ौरन कोई ना कोई बला और परेशानी दुनिया में नाजिल हो जाए, ताकि इसके ज़रिए अल्लाह ताला उसको आखिरत के अज़ाब से महफूज कर लें, या इसके ज़रिए उसको तंबीह कर दें कि वापस वो जो है अपनी इसलाह कर ले। चुनांचे बाज़ रवायतों के अंदर आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसके इकाब में, उसकी पकड़ में जल्दी फरमाते हैं, यानी उससे कोई ख़ता होती है तो फ़ौरन उसके साथ कोई तकलीफ़दह मामला हो जाता है, जिसकी वजह से वो जो है या तो मुतनब्बे हो जाता है, दोबारा अपनी इस्लाह कर लेता है, या उस मुसीबत के सबब उसका जहन्नम से अजाब जो है से उसका नाम कैंसिल कर दिया जाता है। तो ये बहुत अहम मसला है, इसको समझें। जब अल्लाह एक इंसान अल्लाह ताला की खूब नाफरमानी कर रहा हो और उस पर कोई मुसीबत और परेशानी नहीं उतर रही हो, उस पर कोई जो अल्लाह ताला की तरफ से बलाएं नहीं उतर रही हों, तो उसको जानना चाहिए कि अल्लाह ताला की नाराज़गी इतनी ज़्यादा है कि अल्लाह ताला ने उसको इस लायक नहीं समझा है कि वो उसकी पकड़ फरमाए, उसकी गिरफ्त फरमाए दुनिया के अंदर। तो ऐसे इंसान को ज़्यादा अल्लाह से डरना चाहिए और उसको अपनी इसलाह करनी चाहिए और अल्लाह ताला से तौबा करनी चाहिए कि मुझसे ऐसा क्या गुनाह हो गया है कि अल्लाह ताला ने मुझे बिल्कुल वैसी ढील दे रखी है जैसे मुनाफिकीन को ढील देता है। और जिस शख्स से कोई गुनाह हो, अल्लाह ताला फ़ौरन उसकी पकड़ फरमाए, या उसको तौबा की तौफीक दे दे, या उसको कोई मुसीबत में मुब्तिला कर दे, तो उसको अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह की कसम अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, अल्लाह की कसम अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। मैं दावे से कह रहा हूँ ये बात, अल्लाह की कसम अल्लाह उससे मोहब्बत करता है जिससे कोई गलती हो जाए और अल्लाह उसे मुसीबत में मुब्तिला करके उस गलती से तंबीह दे दे या उसको तौबा की तौफीक दे दे। ठीक है, ये फ़क़त अल्लाह की मोहब्बत के नतीजे में इंसान की कैफियत होती है, तो उसको अल्लाह का खूब शुक्र अदा करना चाहिए और अल्लाह ताला के नाफरमानी से हत्तल वसा बचना चाहिए, क्योंकि मुसलसल नाफरमानी से फिर अल्लाह ताला इस नेमत को छीन भी लेता है ना। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन मुनाफिकीन के औसाफ़ जो हैं, जो हमने पढ़े हैं आज, वैसे औसाफ़ हमारे अंदर पैदा होने से महफूज फरमाए, और जो हमसे ख़ता हो गई बयान में उसको अल्लाह ताला माफ़ कर दे। ये वो सिफ़ात थी उन मुनाफिकीन की जिनका जानना बहुत ज़रूरी था जंग उहद से पहले। तो इंशाअल्लाह ताला जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम जो है वो बयान करेंगे आपको कि जंग उहद के लिए कौन कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे, तो वो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में आ जाएंगे। और आज जो एक ख़ास किस्म के लोग मुनाफिकीन का जिक्र था उसमें फसाद के कॉन्सेप्ट को हमने थोड़ा वजाहत के साथ बयान किया, और फिर जो है वो मदनी रियासत में जो एक रस्सा कशी थी मुनाफिकीन और मोमिनीन के दरमियान उसको बयान किया, और मुनाफिकीन की आम सिफत को बयान किया, और अल्लाह ताला के महबूब बंदों के
निशानी में से एक निशानी ये बयान किया कि उनसे जब कोई ख़ता होती है तो अल्लाह ताला फ़ौरन उनकी पकड़ फरमाता है। और मुनाफिकीन के मामले में अल्लाह ताला का मिजाज ये है, अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह ताला उनके साथ मजाक करता है, व यमुद्दूहुम फ़ी तुगयानिहिम यअमहून, उनको अपनी गुमराही के अंधेरों में भटकता हुआ छोड़ देता है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसी सिफात हमारे अंदर पैदा न फरमाए, और हमेशा हमें हमारे अंदर जो है मोमिनीन मोमिनीन की सिफात जो कुरान मजीद में बयान की गई हैं उन सिफात के साथ जो है हमें मुत्तसिफ़ फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। यहीं पे इंशाल्लाह आज के लेक्चर को मैं क्लोज़ करता हूँ, और आप लोगों के सवाल जवाब जो भी आज के मौजू से रिलेटेड होंगे इंशाल्लाह उनको ले लूँगा। वाखिरु दावाना वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।